अरे बाप रे दोस्तों, जापान वालों ने ये कैसा गैजेट बना दिया है जो प्रिंटिंग मशीन की तरह कुछ ही समय में टैटू बना देता है। मेरी तरह इस बंदे को भी वीडियो पर जरा सा भी विश्वास नहीं होता, तो ये इस गैजेट की सच्चाई जानने के लिए इसे अमेज़न से मंगवा लेता है और जल्दी से इसके अनबॉक्सिंग करके इसमें बैटरी भी डाल लेता है। अब बारी है इसे चेक करने की, तो क्या सच में गैजेट से टैटू बनेगा या फिर हमारा काटा गया है। लेकिन उसे देखने से पहले एक तरफ है शरबत और एक तरफ है शराब, तो आप क्या पीना पसंद करोगे? मेरी तरह शरबत को पसंद करने वाले वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। याद रहे, ये काम सिर्फ वही करेगा जो शरबत को पसंद करता है, कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूर रहे। देखो दोस्तों, इस गैजेट से तो सच में टैटू बनाया जा सकता है। मतलब वीडियो